राजस्थान के चित्तौड़गढ़ जिले के बसी कस्बे में स्थित है प्राचीन निलिया महादेव मंदिर। कहते हैं कि यह मंदिर 10वीं शताब्दी का है और इसकी खासियत है यहाँ की अनोखी नक्काशी। पत्थरों पर की गई बारीक कारीगरी आज भी देखने वालों को चौंका देती है। मंदिर के गर्भगृह में स्थापित शिवलिंग की पूजा दूर दूर से भक्त करने आते हैं। माना जाता है कि यहाँ दर्शन करने से नीलकंठ महादेव प्रसन्न होकर भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी करते हैं। इतिहास, कला और आस्था का अद्भुत संगम है निलिया महादेव मंदिर।